अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर व्लॉग। आज के व्लॉग में जी मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही अच्छी रेमेडी जो जी कोल्ड एंड फ्लू के लिए, क्योंकि आजकल मौसम चेंज हो गया है और बच्चों को जी नज़ला ज़ुकाम खांसी बहुत ज़्यादा हो रहा है। में दर्द की वजह से जी बच्चों से कुछ खाया नहीं जा रहा होता, कुछ निगला नहीं जा रहा होता, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाते हैं बच्चे। और इसके लिए जी हमें हल ढूंढना चाहिए और मैंने जो हल निकाला था वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बहुत ही ज़बरदस्त और जी हेल्दी सी जी ये रेमेडी है और आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये आप ब्रेकफास्ट में भी बच्चों को दे सकते हैं और मैं नैनू को ये जो दे रही हूँ आजकल, मैं नैनू को ब्रेकफास्ट में ही दे रही हूँ। चलें जी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। जी रेसिपी के इंग्रेडिएंट्स मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। इसमें जी आपको चाहिए होगा एक एप्पल, एक सेब लेना है आपने। आपकी अपनी क्वांटिटी पर डिपेंड करता है, जितना आपने इस खीर में ऐड करना है आप उतना ऐड कर सकते हैं। फिर जी आपने लेना है आलमंड और कार्डिमम, बादाम और जी छोटी इलायची का पाउडर। उसके साथ ही आपने ऐड करना है देसी घी। देसी घी भी आपने थोड़ा सा लेना है, ज़्यादा नहीं लेना, सिर्फ इसलिए लेना है कि बच्चों की बॉडी में थोड़ी सी ताकत भी जाए। और जिसमें आपने लेना है जी 1 गिलास दूध का, 1 गिलास आपने लेना है जी पानी का। और जी आपने लेना है जी साबुदाना। साबुदाना जी इसका मेन इंग्रेडिएंट है इस खीर के लिए। ये बच्चों के गले के लिए बहुत ज़बरदस्त होता है, आराम से बच्चे निगल लेते हैं। फिर जी आपने इसमें ऐड करनी है ब्राउन शुगर। फिर जी आपने श्रेडर की हेल्प से जी एक आधा सेब लेकर उसको कर लेना है श्रेड। जी आपको बनाने के लिए सबसे पहले तो चाहिए होगी जी आग, जो कि आपको लगानी पड़ेगी चूल्हे में, ठीक है। लोगों के दिलों में नहीं लगानी, चूल्हे में लगानी है। फिर जी आपने रखना है ऊपर सॉस पैन। सॉस पैन में जी आपने सबसे पहले ऐड करना है देसी घी। देसी घी जी हल्का सा मेल्ट होने लग जाए तो उसमें आपने ऐड कर देना है फ़ौरन ही जी आलमंड और छोटी इलायची का जो पाउडर था वो आपने इसमें ऐड कर देना है, ठीक है जी। इसको आपने हल्का सा सौते होने देना है। सौते होने के बाद ये देखेंगे आप इसका हल्का सा कलर ब्राउन चेंज होने लग जाएगा। जैसे ही जी इस ड्राई फ्रूट का जो कलर है हल्का सा चेंज होने लग जाए, गोल्डन ब्राउन सा होने लग जाएगा, फिर आपने इसमें ऐड कर देना है जी जो श्रेड किया हुआ एप्पल है वो आपने इसमें ऐड कर देना है। उसको भी जी मिक्स करना है। फिर जी आपने मिक्स करने के बाद इसको देखना है, जब हल्का हल्का सा जी इसका कलर भी थोड़ा सा पेल होने लग गया है, फिर आपने इसमें ऐड कर देना है जी पानी। पानी आपने जी ऐड करना है अपनी क्वांटिटी के मुताबिक, जितना आपका एप्पल होगा, जितने आपका ड्राई फ्रूट होगा उतना ही आपने इसमें पानी ऐड करना है। फिर आपने दोबारा करना है जी मिक्स करने के बाद जी इसमें आने लग जाएंगे बुलबुले, प्यारे प्यारे छोटे छोटे से जी बुलबुले आने लग जाएंगे, बॉयल होने लग जाएगा जी। ये बॉयल होने के बाद आपने इसमें ऐड कर देना है जी साबुदाना। साबुदाने के बाद जी आपने इसको पकने देना है। जब इसको पकने लग जाएगा आपने इसमें थोड़ा सा जी इसको स्टेयर करना है, हिलाना है, मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद जी आपने इसमें ऐड कर देनी है ब्राउन शुगर। ब्राउन शुगर ऐड करने के बाद जी आपने हल्का से इसको बॉयल आने देना है। बॉयल आने के बाद आपने इसमें जी ब्राउन शुगर को मिक्स करना है। ये देखें जी जैसे मैंने मिक्स किया है आप देख सकते हैं। फिर जी आपने इस मोमेंट पे आपने ऐड कर देना है जी दूध आपने ऐड कर देना है। दूध आप ऐड करेंगे तो इसको आपने हल्का सा मिक्स करने के बाद आपने इसको पकने देना है। जब ये पकना हल्का सा जी साइडों पे इसके बॉयल आना स्टार्ट हो जाए, ये आप देख सकते हैं जैसे साइडों पर बॉयल आना स्टार्ट हो गया है, तो जी आपने इसकी कर देना है बिल्कुल लो फ्लेम हीट पर जी इसको आपने पकने देना है। ये अब पक रहा है आपके सामने, आप देख सकते हैं। इसको जी मैंने कैप इसके ऊपर देकर इसको मैंने रख दिया था पकने के लिए। मैंने कहा अब आप पको। पक के जी जब पक जाए ना फिर आपने उसको उठा लेना है जी ढक्कन आपने इसको उठा के साइड पे रख देना है जी। फिर आपने जी इसको फिर स्टेयर करना है। फिर आपने मिक्स करके इसकी कंसिस्टेंसी चेक करनी है जी, इसकी थिकनेस कैसी है। ये देख सकते हैं जी मैंने इतना थिक इसको रखना था और मेरे ख्याल से ये आई थिंक मोर देन इनफ था। अगर आपको बेहतर लगता है तो आप इसको और थिक कर सकते हैं। फिर जी ये हो गई थी हमारी खीर रेडी, स्टेडी एप्पल गो। हमारी खीर हो गई थी जी डन। इसकी फाइनल लुक है जी आप लोगों के सामने, आप लोग देख सकते हैं जी कितनी ज़बरदस्त और मज़े की लग रही है। और नैनू ने तो बहुत मज़े से माशाल्लाह से खाई थी, क्योंकि तबीयत ख़राब थी, उनसे कुछ खाया तो जा नहीं रहा था, तो जी ये उन्होंने बहुत मज़े से खा ली थी। बहुत ही जी ज़बरदस्त किस्म की रेमेडी है कि बच्चों का गला ख़राब है, नज़ला ज़ुकाम खांसी है, तो जी आप लोग ज़रूर इसको ट्राई करें। अगर नहीं भी है तो जी ब्रेकफास्ट में भी आप बच्चों को दे सकते हैं। सो जी आज की रेसिपी और आज की रेमेडी आप लोगों को बहुत ज़बरदस्त लगी होगी। आप अपनी फीडबैक हमें ज़रूर कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नैनू और नैनू की मामा को दुआओं में याद रखिएगा। डोंट फॉरगेट to subscribe, press the bell button. अल्लाह हाफिज। कान पकड़ो, दोबारा शरारतें करोगे? नहीं। स्माइल करो, अच्छी वाली प्यारी वाली, लाफ करो। मैं शरारतें करता है। शरारतें करोगे आप? दोबारा बोले। मैं शरारतें करता हूँ। आप शरारतें करते हैं? आपको पसंद है शरारतें करना?